सर्दियों में लौंग की चाय इम्यूनिटी को बढ़ाता है। लौंग में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स को शरीर से फ्री रेडिकल्स को नष्ट करने में मदद करते हैं, जिससे इम्यून सिस्टम मजबूत होता है। ठंड में सर्दी खांसी बेहद परेशान करती है, ऐसे में लौंग की चाय इस परेशानी का बेहतरीन इलाज है। लौंग में एंटीसेप्टिक, एंटीवायरल और एंटीमाइक्रोबियल गुण मौजूद होते हैं, जो सर्दी, जुकाम और खांसी को दूर करने में मदद करते हैं।